हेलो फ्रेंड। इस बार का मेरा जितना भी बकरी था 4-5 तो सभी बच्चा दे चुका है। तो आज दिखाऊंगा क्योंकि इस बार का मेरा बकरी का बच्चा सब अच्छा आया है रिजल्ट, क्योंकि मैं बकरा लाया था एक, उससे क्रॉस कराया था। तो जितना भी बकरी बच्चा है उसके बारे में डिटेल से दिखाऊंगा। और ये अपना बकरी है, आज बच्चा दी है, इसका बच्चा सबसे अच्छा आया है।